दोस्तों आज ये लड़का कुछ ऐसी चीज बनाने वाला है जिसे आपने आज से पहले कभी भी नहीं देखा और लास्ट में लड़का कुछ ऐसी चीज बना देता है जिसे देखकर मेरे भी होश उड़ जाते हैं। बस आप 10 सेकंड रुक जाओ, आपको खुद पे खुद ही पता चल जाएगा। वैसे अगर आपको पता है कि ये लड़का क्या बना रहा है तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताना, और अगर नहीं पता तो चलिए मैं ही आपको बता देता हूँ। लेकिन उस शानदार चीज को देखने से पहले आप मुझे अपना छोटा भाई समझकर इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। दोस्तों दरअसल यह लड़का मछलियों के लिए बहुत ही कमाल का स्विमिंग पूल बना रहा होता है और फिर ये जाता है और ढेर सारी मछलियां लेकर आता है और इसी में डाल देता है। और इसने ये इतना सुंदर बनाया जिसे आप लोग देख सकते हो, जो कि देखने में बहुत ही प्यारा लग रहा है।